नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों ये मैं बना रहा हूँ सुहागा भस्म। ये दोस्तों खांसी जुकाम नज़ला बलगम इस चीज़ के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो ये अब सुहागा पिघलने लगा है। जो इसके छोटे टुकड़े थे वो पिघल चुके हैं और जो ये थोड़े बड़े टुकड़े हैं ये अभी नहीं पिघले। तो धीरे धीरे ये सब पिघल जाएंगे और उसके बाद ये फूल जाएगा और इसकी भस्म तैयार हो जाएगी। ये भस्म दोस्तों सेम फिटकरी की भस्म जैसे बनती है वैसे ही ये बनती है। तो ये मैं आपको पूरी वीडियो एंड तक दिखाऊंगा और बहुत जल्द दोस्तों 5 मिनट में ही ये भस्म तैयार हो जाती है। ये दोस्तों आंच थोड़ी मैंने तेज़ कर दिया और अब ये पिघलने लगा है। जो बड़े टुकड़े हैं वो भी पिघलने लगे हैं और जल्दी इसकी भस्म तैयार हो जाएगी और आपकी सेवा में हाजिर हो जाएगी। ये जो बड़े टुकड़े इन्हें थोड़ा मैं तोड़ रहा हूँ ताकि ये भस्म जल्दी बने और अच्छे से एक एक टुकड़ा इसका भस्म हो जाए। तो ये साइडों में दोस्तों जो ये सफ़ेद सफ़ेद ये रुई की तरह हो चुका है। तो ये भस्म हो चुका है। देखो दोस्तों ये इसी तरीके से दोस्तों फिटकरी की भस्म भी बनाई जाती है और फिटकरी की भस्म कान के रोगों के लिए बहुत अच्छी होती है। तो कान में थोड़ी सी वो फिटकरी भस्म डाली जाती है अगर कान में कोई तकलीफ़ होती है तो उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ होती है। तो ये दोस्तों खांसी बलगम नज़ला जुकाम इन चीज़ों के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। तो दोस्तों ये वैसे तो अब जिस तरीके से ये मैं बना रहा हूँ इसी तरीके से ये खाने लायक हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी और अपना अच्छा खासा असर दिखाएगी। मगर दोस्तों इसे और ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए इसे अदरक के रस में घोट के, यानी कि जैसे हमारी ये 100 ग्राम भस्म होगी तो उसमें लगभग 250 ग्राम यानी कि लगभग 2.5 गुना अदरक का रस डाल के उसमें घुटाई करके और टिक्की बना के और 4-5 किलो उपलों की आग दे देंगे हम। तो ऐसा ये स्टेप करने से ये भस्म बहुत ही अच्छी और पावरफुल बन जाएगी। इसी तरीके से अगर 3 फुट हम दे देते हैं तो सुहागा भस्म बहुत स्पेशल बनेगी और खांसी बलगम नज़ला जुकाम जिस चीज़ के लिए ये मानी जाती है, जिस चीज़ की ये जानी मानी दवा है उस चीज़ में बहुत अच्छा ये काम करेगी। तो दोस्तों ये लगभग भस्म तैयार हो चुकी है। इसे अभी 2-4 मिनट और इसी तरीके से आग पे रखेंगे। उसके बाद इसकी घुटाई करेंगे और इसे 1 फुट अदरक के रस की देंगे। तो दोस्तों आमतौर पे जो फार्मेसियों की भस्में आती हैं वो डायरेक्ट ही बनाई हुई होती हैं। तो अभी दोस्तों जैसा कि कुछ मरीज़ों के मेरे पास मैसेज आए थे कि कुश्ता तांबा तो बहुत सस्ता मिल जाता मार्केट में, आप बहुत ज़्यादा महंगा देते हो। तो दोस्तों इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जो मार्केट में जो कंपनियां तांबे की भस्म बनाती हैं वो खाली तांबे का टुकड़ा नीचे ऊपर गंधक रख के गंधक में उसे जला देते हैं। उसके बाद उसकी रगड़ाई करके
वो मार्केट में बेच देते हैं। वो दोस्तों 10 ग्राम आपको 200-300 रुपये से लेके 500 तक 10 ग्राम आपको अच्छी कंपनी का मिल जाएगा। मगर दोस्तों उसमें वो गुणवत्ता नहीं होती जो हम बनाते हैं तांबा, उससे आधी, तो दोस्तों बहुत बड़ी बात हो गई, उससे 10वां हिस्सा भी गुणवत्ता उस भस्म में नहीं होती। तो ये दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो एक मेरे भाई की डिमांड पे मैं ये फार्मूला आपको बता रहा हूँ, और आने वाले टाइम में कुछ और भी अच्छे अच्छे फार्मूले मैं आपको बताऊँगा, और टाइफाइड का फार्मूला भी मैं आज ही आपको बताने वाला हूँ। धन्यवाद।